ऐसा पकड़ गाड़ी की। आपसे नहीं मत बात करेंगे। ओके ओके ओके। ऐसा नो टचिंग, नो। स्टॉप करो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो गाइस। हम अपनी वीडियो व्हाट्सएप। आई एम muzamil। हम अपनी ओ बस मुजम्मिल। अच्छा। अस्सलाम वालेकुम। हेलो गाइस। अस्सलाम वालेकुम। हेलो गाइस। वीडियो बनाने से पहले आप नीचे जाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। हम अपनी रिमोट गाड़ी से आज करेंगे, मतलब कि लैम्बोर्गिनी से। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आई होगी। आज दिखाते हैं हम अपनी लैम्बोर्गिनी। वाह। मुझे पुकार चलो आप हम नीचे चलकर खेलते हैं। हाँ। अच्छा जी आयजा, आप मुझे बताएं ये गाड़ी आपको किसने दिलाई? ये पापा ने बाइक को दिलाई। बाबा ने? हाँ। या पापा ने? इधर तो आए ना। ये फंस गई बात। फंस गई ये। हाँ। ओ इसको अभी निकाल दूं। चले चले आयजा, अभी हम बाद में खेलेंगे। अभी आप मुझे एक बात बताओ। स्टैंड अप, स्टैंड अप। अच्छा ये बताएं, पापा पापा ने ये गाड़ी दिलाई थी भाई को? नहीं, किसने? बाबा ने दिलाई थी। हाँ। स्टॉप करें, 2 मिनट स्टॉप करें। मुजम्मिल आप भी खड़े हो जाएं आयजा के साथ। मैं आ गया। अच्छा जी मुजम्मिल आप बताएं ये गाड़ी आपकी है या आयजा की है? मेरी। किसने दिलाई? बाबा ने। वाह। और आपका वो एरोप्लेन भी तो था ना, वो हेलीकॉप्टर, वो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। आयजा आपको आपकी गाड़ी पसंद है? हाँ। बहुत। हाँ। कितना पसंद करते हैं आप अपनी गाड़ी को?